अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम ख़ान। आप देख रहे हैं मेरा चैनल। आप इस वीडियो को आखिर तक देखिए, आपको इसमें कुछ ना कुछ ख़ास देखने को मिलेगा ही मिलेगा। वीडियो पूरा देखिए दोस्तों, कुछ सीखना है ना तो आपको वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। तो दोस्तों आज मैं बता रहा हूँ इस Huawei P7 के बारे में। तो दोस्तों आज इस मोबाइल से मेरी जान भी चली जाती थी, तो मैं आपको एक टिप बता रहा हूँ। मोबाइल खोलते समय विशेष ध्यान रखिए दोस्तों। जब भी आप ब्लेड डालो ना, उसको ध्यान से डालना। मैंने गलती से ब्लेड डाल दिया इधर, वो तो दूसरा बैटरी बाहर ही फेंक दिया, इधर बैटरी में चला गया और मोबाइल धुआं होकर ब्लास्ट होने ही वाला था। कि वो तो ठीक है, मेरा किस्मत अच्छा था जो मैंने उस बैटरी को सावधानीपूर्वक बाहर निकाल के बाहर फेंक दिया। तो दोस्तों आपके लिए यही है कि आप कोई भी मोबाइल आए खोलने के लिए, उस मोबाइल को एकदम ध्यान से खोलना। कभी भी लापरवाही मत करना दोस्तों, क्योंकि एक लापरवाही आपकी जान जा सकती है। ये वीडियो ख़ास तौर से मेरे दोस्तों के लिए, ताकि रिपेयरिंग करते समय विशेष बात का ध्यान रखें। ब्लेड बैटरी को कभी नहीं लगना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करोगे, कमेंट करोगे। कोई प्रॉब्लम हो तो दोस्तों पूछिए सॉल्यूशन। मैं आपका दोस्त हाकिम ख़ान एनी टाइम अवेलेबल हूँ आपकी सॉल्यूशन के लिए।